भारत सरकार ने बच्चों को दी जाने वाली कफ सिरप को तुरंत बैन करने के लिए आदेश जारी किया है। जी हां दोस्तों, भारत के ड्रग्स कंट्रोलर जनरल डीसीजीआई ने क्लोरफेनिरामाइन मैलेट और फिनाइलफ्राइन के फिक्स कॉम्बिनेशन वाले कफ सिरप को 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए खतरनाक माना है। डीसीजीआई ने 4 साल से छोटे बच्चों को यह सिरप न देने को कहा है। यह सिरप आमतौर पर सर्दी, खांसी और फ्लू के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती थी और दुनिया में कई देशों ने भारत में बनी इस दवा से बच्चों की मौत का दावा किया था। इसके बाद भारत सरकार ने एक गंभीर स्टेप लेते हुए इस दवा को बैन करने के आदेश जारी किए हैं।